अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सबके हालात ठीक होंगे। कोरोना हर जगह फैला बहुत मुश्किल है, मुझे पता है, लेकिन स्टे एट होम, बी सेफ, ट्राई टू बी सेफ एंड ट्राई टू बी प्रोटेक्ट अदर एंड योरसेल्फ। सेम सिचुएशन है, मोस्टली काम बहुत फैल चुका हुआ इसका, तो क्या करें, बहुत मुश्किल है यहाँ पे करना अपना सारा कुछ मेंटेन। तो जॉब कर रहे हैं, कोरोना की वजह से मोस्टली जॉब्स बंद हो गई हैं, हर जगह पे सिक्योरिटी गार्ड चाहिए, हम जॉब कर रहे हैं, हमारी जॉब अभी स्टिल अवेलेबल है, हालांकि ज़्यादा हो गई है उसकी परसेंट। तो वजह उसकी कि न्यू रिस्ट्रिक्शंस, न्यू रूल्स, पब्लिक को प्रोटेक्ट करने के लिए हमें ज़ाहिर बात है बाहर जाना पड़ता है। तो जॉब कर रहे हैं 14 आवर्स डे, समटाइम कुछ कम हो जाते हैं, समटाइम ज़्यादा हो जाते हैं, तो इसलिए मुझे टाइम नहीं मिल रहा था। इवन कि मैं रिकॉर्डिंग कर रहा था, गाड़ी ली, उसकी रिकॉर्डिंग की, थोड़ा काम करवाया, वो रिकॉर्डिंग की, ये वाला मोबाइल मैंने लिया, जैसे मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, कैमरे इसके पूरे लचके हैं, तो रिकॉर्ड किया लेकिन एडिट नहीं कर सका। तो आज काफ़ी देर के बाद इस तरह आया था, उसकी पब्लिक हॉलीडे थी, तो मोस्टली एवरीथिंग इज शट डाउन। सो आज सोचा कि हाँ भाई काम ख़त्म करें, काफ़ी देर हो गई, तो अभी हम एडिट करते हैं, तो होप सो कि जल्दी ही ये अपलोड हो जाएगी, तब तक के लिए रोड वर्दी। और अभी हम रेजो करवाने जा रहे हैं। एडिटिंग करेगा। I'm giving thanks to my God for every single blessing that He's ever given me. I'm giving thanks from the start to all my fans and all the people that believe in me. In a perfect world of sound, He makes what be similar to a siren, addictive in its nature. I took a piece from the past and realized that it's made me what I am. Stand still in this moment of time. I hope the present is reality. As we wait for the future, we hope for the best, but preparing for a loser. So when adversity arrives, we can stare it in the face and say we ain't ready to die. The winds change coming over Chicago, like a crucial weapon to me. Cutting out what we don't need, persevering for a minute, you gotta see. Never forget those lost. Whatever didn't kill us made us stronger recourse. Keep the future blessed, so the child soar to my enemies. I wish you every single aspiration that they ever dream. To my friends, I got your back to the death. I hope you're there with me to see this in the end. To my ex-girl, I'm wishing you the best of everything. I see you on this next round. And to the next one, I know the suckers everything we make it, so it's gonna make it the best one. After life, certain peace, inspiration, changing what they all used to. If you want. इसको बस उतारने लगे, तो ठीक है जी, पहुँचो। ये यार मैं निकलता हूँ, पहुँचो 5 मिनट वीडियो में क्या लाते हो आप, मेरा टाइम ज़ाया करा देते हो। When times were rough, I made sure I held you close to me. So call out my name, call out
Tell whoever you're working for. हम आए थे गाड़ी का काम करवाने। गाड़ी में लास्ट टाइम एग्जॉस्ट लगवाया था। एग्जॉस्ट लगवाने के बाद अभी मैं स्पीकर इंस्टॉल करवाए आफ्टर मार्केट। उसके बाद अभी एम्पलीफायर लगवा रहा हूँ। एम्पलीफायर लगवाने के बाद हेड का काम है। हो सका तो के बाद मैं काम करवाऊँगा। अभी काम हो रहा है और वो बंदा काम कर रहा है। काम के शीशे थोड़ा सा शूट आउट किया था और अभी हम जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं? घर जा रहे हैं। ये जी भाई ओके हैं। रेस का सच के हैं अभी भाई। वहाँ से फारूक हुए थे, गए मुस्तफ़ा के घर। वहाँ पे मुस्तफ़ा नहीं मिला। खाना यहाँ से लिया हमने, यहाँ से। और अभी हम घर जाएंगे। भूख लगी हुई थी, अरसान को शुरू हो गया। घर जाएंगे, घर पे ब्रेड रखेंगे और फिर मुस्तफ़ा के पास जाएंगे शाम को 15 बजे। कि सारा कुछ कर लिया, वीडियो भी बना ली, ड्रोन भी बना लिया और अभी हम घर पहुँच हैं। मैं भी घर पहुँच गया, गाड़ी में आराम करवाया। उसके बाद भूख लगी हुई थी, शाम को खाना खाया और खाना खाने के बाद मुस्तफ़ा की कॉल आई। मुस्तफ़ा के पास गए और मुस्तफ़ा के पास जाने के बाद हम उसके दोस्त के पास गए। एक्चुअली जहाँ पे उसका दोस्त था वहाँ पे एक मेरा भी दोस्त था, नबील। उन्होंने तो ज़बरदस्ती में वहाँ को रोक लिया और मजबूरी ये थी कि मिस्टर नबील भी सियालकोट के ही हैं। सियालकोट के चलने बता नज़दीक हैं, बसूर का। तो इतना बड़ा
उसके बाद फिर बारबेक्यू मिलेगा, बारबेक्यू टू लेट and now it's time to go to bed. Bye.